हे गाइस, तो आज हम पढ़ेंगे मरमर्स। मरमर में हमको रटने का बिल्कुल नीड नहीं पड़ेगा अगर हम एक बार समझ लेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं S1 और S2 के बीच में जो मरमर होगा वो होगा सिस्टोलिक मरमर। तो अब सिस्टोलिक मरमर कब कब हो सकता है? सिस्टोलिक मरमर होगा तो या तो ब्लड पीछे जाएगा तो मिटल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन होगा, या फिर ब्लड को आगे जाने में दिक्कत होगा अयोर्टा में और पल्मोनरी आर्टरी में, तो अयोर्टिक स्टेनोसिस और पल्मोनरी स्टेनोसिस होगा। अब बात करते हैं डायस्टोलिक मरमर की, जो कि S2 और S1 के बीच में S2 और S1 के बीच में होगी। अब डायस्टोलिक मरमर कब कब हो सकती है? डायस्टोलिक मतलब कि वेंट्रिकल में रिलैक्सेशन हो रहा है तो ब्लड आ रहा है, तो या तो ब्लड में आने में दिक्कत होगा तो या तो मेट्रल स्टेनोसिस होगा या ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस होगा, या फिर उसमें रिलैक्सेशन हो रहा है तो उसमें अयोर्टा और पल्मोनरी आर्टरी से प्रेशर कम होगा तो ब्लड वापस रिगर्जिटेट होगा। तो या तो मरमर मिटल स्टेनोसिस ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस हो सकता है, या फिर अयोर्टिक रिगर्जिटेशन और पल्मोनरी रिगर्जिटेशन हो सकता है। अब एक सिंपल फैक्ट याद रखेंगे हम कि सारी रिगर्जिटेशन की जो मरमर है वो या तो अर्ली होगी या होलो होगी, और जो सारी स्टेनोसिस की मरमर्स होगी वो मिड होगी। तो इससे हमको ईजी होगा क्वेश्चन सॉल्व करने में। थैंक यू गाइस।